और गलती दलेर लोग माना करते हैं। दलेर लोग, बुज़दिलों ने भी कभी गलती मानी है? बुज़दिल तो अपनी गलतियों पे दलीलें देते हैं, नहीं मेरा ये मतलब था, नहीं मैं ये। बुज़दिल सारी जिंदगी कहते हैं मैं नाकाम हुआ फलाने की वजह से, मैं पीछे रह गया फलाने की वजह से। ओ खुदा के बंदे, तू बुज़दिल है इसलिए तू नहीं। अगर तू ताकतवर होता तो कम से कम अपनी गलती तो अपने खाते में डालता। तो अपनी गलतियां भी किसी के खाते में डाल रहा है, ये बुज़दिली है।